प्रेम का बहुत सारा रूप है और ऐसे में ही हमारे देश की सबसे बड़ी पार्टी है, उसको कभी भगवान राम से प्रेम हुआ और भगवान राम के प्रेम के ही कारण वह पार्टी आज सत्ता में आई। लेकिन आज कल ऐसा लग रहा है कि वह पार्टी भगवान राम को भूल गई। नमस्कार, मैं हूं विष्णु प्रभाकर और आप सब देख रहे हैं गोरखपुर एक्सप्रेस न्यूज़। और आज कविता के माध्यम से उस पार्टी की बात करेंगे जिस पार्टी को भगवान राम से प्रेम हुआ। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आज तुम्हारे इन होठों पे राष्ट्रवाद के नारे हैं, आज तुम्हारे इन होठों पर राष्ट्रवाद के नारे हैं। गौ माता के चरणों में ही राजनीति के तारे हैं। लेकिन तुम तो विजय के पहले राम नाम गुड़गाते थे और चुनावी रैली में मंदिर दिव्य बनाते थे बनाते थे। एक समय था तुमको केवल राम दिखाई देते थे और अयोध्या में ही चारों धाम दिखाई देते थे। याद करो भारत में कैसे तुम लोगों का उदय हुआ, मुश्किल क्षण में रामचंद्र का तुम लोगों पर सदैव हुआ। मुट्ठी भर ही पास तुम्हारे सांसद और विधायक थे। परिचय के मुहताज थे जब तुम राम बने परिचायक थे। तुम सब तो तब राम लला के चरणों में ही पड़े हुए थे। जन्मभूमि पर मंदिर का निर्माण हो इस पर अड़े हुए थे। तुम कहते थे जब बहुमत से हम सत्ता में आएंगे, सांसद में कानून बनाकर मंदिर भव्य बनाएंगे। तुमको कुर्सी मिली है केवल जिसके नाम से, और तुम्ही ने छल कर बैठा पुरुषोत्तम श्री राम से। जैसे ही सत्ता में आए मंदिर मुद्दा भुला दिया। तुम लोगों ने राम लला को फिर तंबू में सुला दिया। तुम तो केवल भोली भाली जनता को बहकाते हो। भांति भांति का नाटक कर मंदिर मुद्दा भटकाते हो। मत भूलो ये सारे नाटक राम लला भी समझ रहे हैं और तुम्हारी चतुराई पर मन ही मन में बिहस रहे हैं। बस थोड़ा चिंतन करके देखो अपने काम पर। तुमने खाली वोट लिए हैं राम लला के नाम पर। ये मत भूलो राम तुम्हारे पूजनीय हैं। वोट नहीं वो मर्यादा पुरुषोत्तम है। राजनीति की खोट नहीं है। तो आज की हमारी ये कविता कैसी लगी आप सबको? अच्छी लगी हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। यह वीडियो अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कर लें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगली बार फिर मुलाकात होगी एक नई बात के साथ, एक नई कहानी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए और देश का सम्मान कीजिए। मीडिया सहयोगी योगेश मिश्रा के साथ विष्णु प्रभाकर, गोरखपुर एक्सप्रेस न्यूज़। जय हिंद।